जगबानी टीवी देख रहे सारे दर्शकों का मैं तनु शर्मा स्वागत करती हूँ। अज असी गल करांगे पंजाब दे उस शहर दी जो बेहद खूबसूरत है ते इसलिए इसनू पंजाब दा पैरिस तक कहा जांदा है। जी हाँ, असी गल कर रहे हैं आलूवालिया रियासत दा हिस्सा रहे शहर कपूरथला दी। इतिहासिक इमारतां जिथे इस शहर दी खूबसूरती नू चार चन्न लाउंदियां ने उथे इसदा इतिहास भी वडमुला है। आओ लै चलदे आ इतिहासिक इमारतां दे शहर कपूरथला। यह है कपूरथला, पैरिस ऑफ पंजाब, जिसकी खूबसूरती दे मुरीद सिर्फ पंजाबी ही नहीं सगो देश विदेश विच रहंदे लोग भी ने। इस इतिहासिक शहर की खूबसूरती दे नाल नाल इथो दी साफ सफाई नू देखते ही इस नू पंजाब दा पैरिस कहा जांदा है। कपूरथला रियासत दी नींह नवाब जसर सिंह आलूवालिया ने 1762 विच रखी ते आजादी तक कई राजा महाराजावां ने इथे राज कीता। उन्हां वलों कपूरथला विच बनाईयां गईयां इतिहासिक इमारतां इस शहर नू होर चार चन्न लगाउंदियां ने, जिन्हां चों इक है कपूरथला विच बनिया क्लॉक टावर। अंग्रेजां दे वेले दे बने इस क्लॉक दी टन टन अज भी लोकां नू समां दसदी है। आओ मारदियां फिर इक नज़र इस उते। शहर दे विचाले लगाई क्लॉक टावर दा इतिहास बेहद दिलचस्प ते पुराना है। कहा जांदा है कि साल 1893 नू जदों महाराजा जगतजीत सिंह आलूवालिया लंडन गए तां उथे इक क्लॉक ने उन्हां नू इस कदर आकर्षित कीता कि महाराजा ने बिल्कुल ओहो जेही क्लॉक कपूरथला लई बनवा लई। बस फिर की सी, साल 1901 नू बेंसन कंपनी वल्लों बनाई इस क्लॉक नू शाही शहर विच स्थापित कर दिता गया। तद तो एक घंटाकार रवायती शहर कपूरथला दी शानो शौकत दा प्रतीक बन गई। अज इस थां उते सरकारी सीनियर सैकेंडरी स्कूल चल रहा है। ਇਹ ਜਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜਾ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਕਪੂਰਥਲੇ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਲੰਡਨ ਗਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਲੰਡਨ ਟਾਵਰ ਨੂੰ। ਇਹ ਲਗਭਗ ਗੱਲ ਹੈ 1893 ਦੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਲੋਕ ਟਾਵਰ ਸੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਲੱਗਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚਾਹਿਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕਪੂਰਥਲਾ ਸ਼ਹਿਰ ਜਿਹੜਾ ਰਿਆਸਤੀ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦਾ ਕਲੋਕ ਟਾਵਰ ਅਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਹੋਵੇ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਐਫਰਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਦਾ ਤਕਰੀਬਨ ਆਰਡਰ 1893 ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੈਂਸਨ ਕੰਪਨੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਦਕਾ ਹੀ ਇਹ 1901 ਦੇ ਲਗਭਗ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਲੋਕ ਟਾਵਰ ਇੱਥੇ ਅਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮਾਂ ਦੱਸਣ ਵਾਲੀ ਇਹ ਕਲੋਕ ਤਕਨੀਕੀ ਖਰਾਬੀ ਕਰਕੇ ਸਾਲ 1949 ਨੂੰ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ ਸੀ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ। ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਗਾਤਾਰ ਇਸ ਕਲੋਕ ਵਿੱਚ ਖਰਾਬੀ ਹੁੰਦੀ ਰਹੀ ਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਠੀਕ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਸਾਲ 2015 ਵਿੱਚ ਮੁੜ ਤੋਂ ਚਾਲੂ ਹੋਈ ਇਹ ਕਲੋਕ ਫਿਲਹਾਲ ਲਗਾਤਾਰ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਬਸ ਫਰਕ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਕਲੋਕ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਲਾਰਮ ਪਹਿਲਾਂ 15 ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਵੱਜਦਾ ਸੀ ਉਹ ਹੁਣ 1 ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਵੱਜਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੀ ਤਰੀਕ ਵਿੱਚ ਇਸ ਟਾਵਰ ਦੀ ਮੇਨਟੇਨੈਂਸ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮਾ ਕਲਕੱਤਾ ਦੀ ITC ਕੰਪਨੀ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਇਹ ਲਗਾਤਾਰ ਉੱਥੋਂ ਕਲੋਕ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੁਝ ਡੈਫੀਸ਼ੀਐਂਸੀਜ਼ ਇਹਦੇ 'ਚ ਰੁਕਾਵਟਾਂ ਵੀ ਆਈਆਂ। ਇਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਵਾਸਤੇ ਇਹਦੀ ਵਰਕਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਬੰਦ ਹੋ ਗਈ। ਫਿਰ ਲਗਭਗ 2015 ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਇਹ ਕਲੋਕ ਟਾਵਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਮੇਨਟੀਨੈਂਸ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ITC ਕੰਪਨੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਦੁਆਰਾ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਲਗਭਗ 4 ਵਾਰੀ 1 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਭਗ 6 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਜਾਂ 3 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਡਿਊਰੇਸ਼ਨ ਬਾਅਦ ITC ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਇੱਕ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਕਲਕੱਤਾ ਤੋਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਇਹਨੂੰ ਤਕਰੀਬਨ ਓਇਲਿੰਗ ਵਗੈਰਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਸ ਨਾਲ ਇਹ ਵਰਕਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਲੋਕ ਸੀ ਇਨੀਸ਼ਲੀ ਕੀ ਸੀ, ਆਫਟਰ ਐਵਰੀ 15 ਮਿੰਟਸ ਇਹਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਕਲੋਕ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਵੱਜਦੀ ਸੀ, ਪਰ ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਸਰਟਨ ਪਾਰਟ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਜੈਮ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਤੇ ਹੁਣ ਸਿਰਫ 1-1 ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੀ ਬੈਲ ਵੱਜਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਕਲੋਕ ਦੀ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਜੈ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹ ਘੜੀ ਚਾਬੀ ਨਾਲ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਚਾਬੀ ਦੇਣਾ ਸਭ ਤੋਂ ਔਖਾ ਕੰਮ ਹੈ। 5 ਮਿੰਟ ਦੀ ਚਾਬੀ ਭਰੀ ਜਾਂਦੀ ਤੇ ਬਾਕੀ ਆਇਲ ਵਗੈਰਾ ਦੇਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਚਾਬੀ ਭਰਨ ਵੇਲੇ ਔਖਾ ਜੀ, ਇਹ 'ਚ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਦਾ, ਵੇਟ ਹੈਗਾ ਤਕਰੀਬਨ 1.5 ਕੁਇੰਟਲ ਦਾ ਹੋਣਾ ਜਿਹੜਾ ਵੇਟ, ਮਤਲਬ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਵੇਟ 'ਤੇ ਚੱਲਦੀ ਹੈ ਘੜੀ, ਵੇਟ ਦੇ ਸਾਰੇ ਨਾਲ ਚੱਲਦੀ, ਵੇਟ ਉੱਪਰ ਚੱਕਿਆ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਥੱਲੇ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ। ਇਹ ਤਾਂ ਸੀ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਕਲੋਕ ਟਾਵਰ ਦੀ ਗੱਲ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਪੂਰਥਲਾ ਦੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਸਥਾਨਾਂ ਬਾਰੇ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ।
सारे धर्मां विच विश्वास रखने वाले महाराजा जगतजीत सिंह दे इस शहर विच बहुत सारियां इतिहासिक इमारतां बनियां जिन्हां विच गुरुद्वारा साहिब मंदिर मस्जिद ते चर्च अज भी मौजूद ने। आओ नजर मार लैंदे आं इन्हां खूबसूरत इमारतां उत्ते अते जानदे आं इन्हां दा इतिहास। सब तो पहला गल करांगे मॉरिश मस्जिद दी। मॉरिश मस्जिद दा निर्माण फ्रांसीसी आर्किटेक्ट मोनियर एम मेंटिकस वल्लों कीता गया सी ते इस नूं बनाउण विच 13 साल दा समां लग्गिया सी। ए मस्जिद मोरक्को दे मराकेश दी विशाल मस्जिद दी तर्ज उत्ते बनाई गई। मस्जिद दे अंदरूनी गुंबद नूं लाहौर दे मायो कला स्कूल दे कलाकारां वल्लों डिजाइन कीता गया सी। ए मस्जिद इक राष्ट्रीय स्मारक है जिस दी देखरेख भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग करदा है। जगतजीत महल 200 एकड़ विच फैलिया ए जगतजीत महल आर्किटेक्चर दा एक खूबसूरत नमूना है। इस नूं फ्रेंच आर्किटेक्ट एम मार्कल ने डिजाइन कीता सी। प्लास्टर ऑफ पेरिस दीआं मूर्तियां ते सीलिंग उत्ते बनी चित्रकारी फ्रांसीसी कला ते आर्किटेक्ट दी महत्ता नूं दर्शाउंदा है। इस महल नूं बनन विच पूरे 8 साल लगे। सन 1900 विच बनना शुरू होया ए महल 1908 विच बन के तैयार होया। वर्तमान समय विच इस महल विच सैनिक स्कूल चल रहा है। पंच मंदिर इतिहासिक महत्व रखन वाले पंच मंदिर दा निर्माण फतेह सिंह दे शासन काल विच होया सी। ए भारत दा दूसरा अजेहा मंदिर है जिथे सूर्य भगवान दी मूर्ति उते सूरज दी पहली किरण सिद्धी पैंदी है। शालीमार बाग कपूरथला दीआं शाही इमारतां चो इक है। शालीमार बाग मन्या जांदा है कि इत्थे महाराजा रणजीत सिंह ते राजा फतेह सिंह पहली बार मिले सन। इस बाग दे अंदर कपूरथला दे साबका शासकां दे मकबरे भी बने होए ने। जगतजीत क्लब जगतजीत क्लब उन्हां इतिहासिक इमारतां चो इक है जिसका निर्माण महाराजा जगतजीत सिंह आलूवालिया वल्लों करवाया गया सी। ए थां सी जिथे महाराजा देश विदेश तो आउण वाले मेहमानां नूं अपने सभ्याचार तो जाणू करवाउंदे सन। कपूरथला विच बहुत सारियां इतिहासिक धरोहरां अजिहियां वी ने जो पंजाब सरकार दी अनदेखी दा शिकार हो के अज खंडर बन के रह गईआं ने। इन्हां विचों सब तो ज्यादा बुरी स्थिति विच है शीश महल जलोखाना। इस महल दा सिर्फ मुख गेट ही बाकी रह गया है ते पिछे दा सारा हिस्सा डिग चुक्या है। दस्या जांदा है कि किसे समय विच इस थां उते महाराजा दे सैनिकां दे अस्त्र शस्त्र घोड़े बग्गियां रखे जांदे सी। क्या ए वी जांदा है कि इस थां हेठा इक सुरंग भी सी जिस राही महाराजा इत्थे आउंदे सन पर हुण ए सुरंग बंद हो चुकी है। जलोखन्ना दे विच इक इमारत है महल है इक तरह दे। ओह पहला जिहड़ा स्टेट जिहड़ा महल नहीं सी बणे जदों महाराज ने इहदे मतलब कि जगजीत महाराज कपूर सिंह ने जदों इहनूं सर बर अपने जित्तिया इस नूं इब्राहिम जिहड़ा सीगा कोई मुसलमान जिहड़े राजा सीगे उदों उन्होंने जिहड़ी अपनी महल सीगे उहनूं जलोखन्ना विच बनाए सीगे। उस तों बाद उन्होंने महलां दा जिहड़ा हैगा उधर निर्माण कीता गया स्टेट दा जिहड़े अपने हुण इस वेले आ। फिर उन्हें उत्थे शिफ्ट कीता सीगा। इत्थों फिर जिहड़ा सीगे इत्थे जिहड़ा है उन्हां दा फौजियां दा मतलब कि जिहड़ा अस्त्र शस्त्र जां जो भी अपने बग्गी बग्गियां वगैरह जां घोड़े वगैरह होर सारा वह इत्थे रहिंदे सीगे ते उहदे विच उन्होंने मतलब कि महलां तो जिहड़े नवें महल बनाए सी उन्हां दे विच इस महलां दे विच अंडरग्राउंड भी उन्होंने एक सुरंग भी है जिहदे विच जदों भी कितों उत्थों आना जाना हुंदा सी इहदे विच उहदे थारी आंदे सी। तुहानू साडी इह जानकारी किवें दी लगी कमेंट करके जरूर दसना। देश विदेश नाल जुड़ियां होर खबरां लई देखदे रहो जगबानी टीवी।